अचानक से मेहमान आ जाते हैं और आप झट पर चिकन पुलाव तैयार करना चाहते हैं तो जल्दी से इस रेसिपी को फॉलो कर लें अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वेलकम टू तो सुल्ताना यमी फूड सीक्रेट्स अल्लाह ताला आप सब पर अपनी रहमतों और बरकतों का नजर फरमाए आज की रेसिपी चिकन पुलाव की रेसिपी है झट पर तैयार होने वाले चिकन पुलाव की ये रेसिपी आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चूल्हे पे ऑलरेडी मैंने कड़ाही रख दी है जिसमें मैंने ऑलरेडी एक बड़े साइज का प्याज और जनाब ऑयल जो है वो मैंने सरसों का यूज किया है प्याज जब लाइट ब्राउन हो जाए तो साबत सुरख और हरी मिर्चें आपने यहाँ पे शामिल कर देनी है इसके साथ ही आपने मिक्स साबत मसाले जो है ना वो यहाँ पे शामिल कर देने हैं तो मसाले को जो है वो आपने फ्राई कर लेना है जब प्याज जो है डार्क ब्राउन हो जाए तो लहसुन अदरक और हरी मिर्चों के पेस्ट के साथ आपने इसका तड़का लगा लेना है इसके बाद आपने यहाँ पे डेढ़ चम्मच नमक शामिल कर देना है दो चम्मच दादर सुरख मिर्चें शामिल कर देने हैं डेढ़ चम्मच आपने क्रश किया हुआ सूखा धनिया शामिल कर देना है और मसाले की जो है ना वो आपने भूनाई कर लेनी है इसके साथ ही मैंने डेढ़ के जी चिकन लिया है जो ऑलरेडी मैंने वॉश करके रखा हुआ है तो यहाँ पे हमने चिकन शामिल कर देना है चिकन को खूब अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं और चिकन का पानी जो है ना आपने खुश्क कर लेना है जब चिकन का पानी खुश्क हो जाए तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी में इमली और आलू बुखारा भिगो के रखा हुआ था इसे आपने हाथों के साथ मसल लेना है और इमली की जो खुटलिया है ना वो आपने निकाल लेनी है दूसरी तो तरफ मैंने दो मीडियम साइज के टमाटर लिए थे वो भी मैंने पीस के रख लिए हुए हैं ये देखें जी चिकन का पानी जो है ना वो अच्छे तरीके से खुश्क हो गया हुआ है तो यहाँ पे हमने पिसा हुआ टमाटर शामिल कर देना है और साथ ही इमली आलू बुखारे का जो हमने पल्प बनाया हुआ। पानी जो है है। वो यहां पे शामिल कर देना है। चिकन को खूब अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद मीडियम आंच पे इसको हमने पांच मिनट की जो है ना वो स्टीम दे देनी है ताकि चिकन जो है वो अच्छे तरीके से गल जाए तो यहाँ पे ये यह देखें जी चिकन बहुत अच्छे तरीके से गल गया हुआ है बस चिकन की खूब अच्छे तरीके से भुनाई कर लें जब चिकन की खूब अच्छे तरीके से भुनाई हो जाए तो यहाँ पे मैंने तीन मग जो है ना वो चावलों के लिए थे उसी हिसाब से मैंने पांच मग पानी जो है वो गर्म करके रखा हुआ था वो यहाँ पे शामिल कर लिया और पानी में जब बॉयल आ जाए तो यहाँ पे हमने भीगे हुए चावल जो है ना वो यहाँ पे शामिल कर देने हैं चावलों को खूब अच्छे तरीके से हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे और चावलों पानी जो है ना वो खुश्क कर लेंगे इस पॉइंट पे आपने नमक चेक कर लेना है अगर नमक कम हो तो यहाँ पे हंसपे जरूरत नमक शामिल कर लें और घर पे तैयार किया हुआ मिक्स मसाला वो यहाँ पे मैं शामिल कर रही हूँ कोई बिरयानी मसाला कोई पुलाव मसाला बाजारी मसाला यहाँ पे यूज नहीं कर रही तो चावलों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे जब चावलों का पानी खुश्क हो जाए हल्की हल्की नमी रह जाए तो यहाँ पे मैंने येलो फूड कलर जो है वो यहाँ पे ऐड कर देना है तो येलो फूड कलर ऐड करने के बाद आपने 10 मिनट की जो है ना वो स्टीम दे देनी है 10 मिनट की आपने स्टीम दे देनी है और आफ्टर 10 मिनट्स आप ये देख सकते हैं जनाब हमारे मजेदार चिकन पुलाव हो गया है तैयार अच्छा यहाँ पे आपने फौरन ही चम्मच नहीं चला लेना इसकी स्टीम जो है ना अभी निकलने देनी है दस मिनट का रेस्ट दें जब स्टीम ये निकल जाए तो उसके बाद आपने चावलों को खोल लेना है इसमें से स्टीम जो है ना निकाल लेनी है अच्छा मैं इसे डिश आउट नहीं करूंगी क्योंकि मैंने मेहमानों का वेट करना है और चावल जो है ना वो ठंडे हो जाएंगे इसलिए बस यहाँ पे ही आपको ये चीजें शो करवाऊंगी तो हमारा मजेदार चिकन पुलाव जो है ना वो हो गया है तैयार डियर व्यूवर्स मैं अपने चैनल पे डेली बेस पे कोई ना कोई रेसिपीज आपके साथ शेयर करती रहती हूँ अगर आपको मेरे चैनल से कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है तो kindly मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दिया करें अच्छा सा कमेंट कर दिया करें वीडियो को लाइक कर दिया करें ताकि मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए मजे मजे की रेसिपीज आपके साथ शेयर करती रहूँ तो ये देखें जी हमारा मजेदार चिकन पुलाव हो गया है तैयार होपफुली मेरे व्यूवर्स को आज की ये रेसिपी बहुत पसंद आई हुई होगी अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा मिलते हैं एक अच्छी सी यूनिक सी सिंपल सी रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज